दोस्तों, सर्दियों में जुकाम और खांसी सबसे बड़ी परेशानी होती है ना? लेकिन एक छोटा सा हैक है जो आपको राहत दिला सकता है। रात को सोते वक्त अपने सिरहाने पर एक कटी हुई प्याज रख दीजिए। प्याज की नेचुरल प्रॉपर्टीज सांस लेने में आसानी देती हैं और कंजेस्शन कम करती हैं। रात को सांस लेने में आराम मिलेगा, कॉफ और कोल्ड जल्दी शांत होगा और नींद भी अच्छी आएगी। तो अगली बार सर्दी जुकाम परेशान करे तो दवाई लेने से पहले ये प्याज वाला हैक जरूर आजमाएं। ऐसे और स्मार्ट हैक्स के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।